Daisy Splendor customer on modification shop. क्या हाल है भाई साहब? बढ़िया जी। क्या नाम है आपका? अंशुल। विक्की। नाइस टू अभी मीट खुली है ना ये शॉप? जी तो हमारे लिए कुछ है? स्प्लेंडर में लग जाएगा कुछ? बिल्कुल जी, एग्जॉस्ट लगा सकते हैं, हेडलाइट बदल सकते हैं। ये हेलमेट कितने का है? ये 4.5। 4,500 का। 150 रुपया देगा। ये वाला एग्जॉस्ट लग जाएगा? बिल्कुल जी बिल्कुल। इंजन पे कोई दिक्कत तो नहीं होगी? नहीं, माइलेज थोड़ा ड्रॉप रहता है। और सर वो क्या क्या आइटम है सर अपने पास? ये पेटी कैसी है? ये पेटी, इसको बोलते हैं टॉप बॉक्स। ये लगती है बाइक के पीछे, सामान डाल सकते हैं आप। चल बियर भी आ जाएंगी 6? बिल्कुल जी बिल्कुल। बियर भी आ जाएंगी 6? अच्छा जी, ये तो सही जुगाड़ है। और क्या क्या है साहब? देखिए सर, ये बाइक कैसी है? ये बाइक का हैंडल है सर। अच्छा, ये मतलब मेरे स्प्लेंडर में लग जाएगा? बिल्कुल। ये कितने का है पूरा सेट? ये पड़ेगा जी आपको 6,000 रुपए का। ओहो। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल आरबी एक्सप्लोरर। आज हम टेस्ट करने वाले हैं अपनी बाइक में एग्जॉस्ट लगा के। वो देखो, बंदे ने बाइक का बैंड पाइप ही निकाल दिया। मैंने कहा था एग्जॉस्ट निकालना, तुमने बैंड पाइप ही निकाल दिया। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई, मेरी गलती है। बस ये सारे एग्जॉस्ट है, देखते हैं जो अच्छा लगा वहाँ पे हम रुक जाएंगे। मेरा मेन मन इस पे आ रखा है, ये M4 की रेप्लिका है, इस पे या ये लियो विंस कॉर्सा, इन दोनों में से एक एग्जॉस्ट तो पक्का हो सकता है मेरे को जहाँ तक लग रहा है। बाकी देखते हैं। और अभी हमने ये लगा रखा था एक्रापोविक नकली वाला, जो किसी काम का नहीं है, बस फर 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 करने के लिए है। चलो गाइस, ये थे कुछ एग्जॉस्ट, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, और एक अपना लियोविन कॉर्सा। तो अंकित भाई, आपको क्या लगता है कौन सा एग्जॉस्ट बढ़िया होने वाला है? भैया आपकी कौन सी R15 है? हाँ, R15। R15 में भैया आपको मस्त तो ये लगेगा। हाँ, लुक वाइज वैसे सही कह रहे हैं। ये लगेगा। ये डबल साइड और हो गया प्लस में दूसरी बात ये एक और है यार, ये तो योशीमुरा है, तो इसकी साउंड तो पक्का है कि बेस्ट होगी। बेस्ट होगी। बाकी चलो एक बार देखते हैं, ट्राई मारते हैं। हाँ, कि कौन सा लग रहा है अच्छा, देखते हैं फिर। ओके, बाकी ये खड़ी बाइक अपनी, चलो टेस्ट लेते हैं। हाँ तो गाइस, जब तक मैं बाइक दिखा रहा था, भाई ने सारे एग्जॉस्ट जो चेक करने चाहिए वो अलग कर दिए। बाकी ये तो मेरे को पक्का पता है बहुत लाउड होने वाला है, मेरा दिल इसी पे आ रहा है। बाकी एक बार सारे लगा के देख लेते हैं। मैं थक जा। गुड। तो गाइस, फर्स्ट एग्जॉस्ट एक्रापोविक का। बहुत ज़्यादा लाउड है, थोड़ा मज़ा नहीं आया, मेरे को बेस की ज़रूरत है। बाकी मेरी आवाज़ आ रही है नहीं आ रही मेरे को तो ये भी नहीं पता। ये है सेकंड एग्जॉस्ट योशीमुरा, इसमें पक्का मेरे को पता है कि बेस ही बेस होने वाला है। इसका बेस कह सकते हैं खतरनाक वाला था। बाकी ये बाइक तो पहचान ही जाओगे। तो गाइस, अब लगा चुके हैं 80। चलो इसकी साउंड थोड़ी बेसी है, इसमें बेस अच्छा खासा आ रहा है। बाकी तो अभी तक वैसे मेरे को कोई इतना खास लगा नहीं है, सब चेक हो गए। अभी का सीन आपने कुछ देखा, हमें थोड़ी सी डांट पड़ गई और अब हम ऑस्टिन रेसिंग ट्राई करने वाले थे। लगा दो। अरे भैया भैया भैया, ये तो एग्जॉस्ट चेक करने लायक भी नहीं है, इतनी गंदी आवाज़ कर रहा है, तो इसको हटाते हैं। तो अपने फाइनल 2 एग्जॉस्ट निकालना पड़ेगा ना फिर। हाँ, इसका ये निकालना पड़ेगा और एक बार ये दोनों चेक कर लेते हैं। मेरा दिल कह रहा है कि इसकी आवाज़ अच्छी होगी।
जितना एक्सेप्ट किया था उतनी अच्छी नहीं है यार। तो अब हम ट्राई कर रहे हैं कॉर्सा। यार इसकी आवाज़ तो अलग ही लेवल पे है। तो मेरा दिल इस पे आ रहा है। बाकी अब देखते हैं, यही वाला लगा लेते हैं। ये है लियोविंस का कॉर्सा की कॉपी। ये देखो लियोविंस कॉपी है पर हाई कॉपी है, देख सकते हो सब कुछ, नंबर वगैरह, मॉडल नेम वगैरह सब कुछ आ रहा है। और ये अपनी बाइक, तो ये नया एग्जॉस्ट सिस्टम इसमें लगने वाला है। चलो इसको फिट करके रख लेते हैं, बाकी बाद में देखेंगे। 1 hour later. अच्छा ठीक है। और ये भी ठीक है वहाँ पे। चीटिंग है भाई ये। चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू। और ये चीटिंग है ये। और तुम्हारी गलत बात है। अब मैं तुम्हारी ऐसी बनाऊंगा, भगवान की। और भाई क्या हो गया? पैसे नहीं है, जाओ जाओ आगे जाओ। अभी आ रहा हूँ भैया। ये लो ये तो मेरी है। ले लो भाई। भैया यहाँ तक पंजाबी बाग तक जाना है। पंजाबी वाले तक जाओ भाई, है? जाओ भाई। अभी बात कर रहा था तो नहीं है। कब बोला मैंने? बंदा वो कर गया भाई। गाइस ये गंदा बंदा बहुत झूठा ये है। गंदा बंदा करते हैं सब कंफ्यूज। गाइस